and I think we've always wanted to be associated with something like this and not just advertise for a protein powder. But this is a real thing, guys, so we're totally in it to win it. Indraneel, you look very fit. How important is fitness for you? Hi everyone, thank you for having us here. Fitness has been a very important part of my life forever. Nowadays I meet more people who say aapko to bachpan se dekhte aa rahe hain. So I don't know whether to feel proud about it or feel embarrassed about it, but it's great that we are able to maintain our fitness for over the years. And one important thing I want to say about this event that we are going to have is I'm glad that something about fitness is being done, and which is in the line of what we think fitness should be like. Hashtag beast mode to bahut dekh liya maine. Abhi hashtag mehengi padegi haar dekhenge. So I'm really looking forward to it. Well, that's the hashtag for the night. Let me come next to the handsome guy. Hi, Rohan. How are you doing? All good. Thank you. Well, Rohan, you are the inspiration for a lot of youngsters in the country. So do you want to say something to them regarding the Alpha Pit Games? Actually, I'd gone to Taiwan with Sunny Bro like 2 years back. उससे पहले मुझे फिटनेस होती क्या पता ही नहीं था. मुझे लगता था जिम जाना ही फिटनेस है. तो he's changed the whole definition for me. और मुझे एक्चुअली अब इन्होंने इनकी वजह से पता चला कि फिटनेस कहीं पर भी बैठे बैठे हो सकती है. अगर हम स्विमिंग करें वहाँ पर भी हम लोग सारे अपने बॉडी पार्ट्स को पम्प कर सकते हैं, और घर में अगर टाइम नहीं मिले तो घर बैठ कर भी बहुत कुछ कर सकते हैं. तो फॉर मी आई थिंक इन्होंने पूरा फिटनेस का चेंज कर दिया. तब से नहीं कि आज तक मैं काफ़ी ट्रांसफॉर्म कर चुका हूँ. सो यार कांची, आप भी बहुत फिट दिख रहे हैं. आई एम श्योर यू आर ऑल्सो इन टू फिटनेस. टेल अस समथिंग अबाउट योर फिटनेस रिजीम एंड व्हाट डू यू लुक फॉरवर्ड फॉर एट द अल्फा फिट गेम्स. ओके, सो ऑनेस्टली लाइक रोहन, मुझे भी फिटनेस का कुछ पता नहीं था, बट सिंस द टाइम आई गॉट एसोसिएटेड विद सनी, फिट्स अप एंड एवरीबडी, आई गॉट टू नो द इम्पोर्टेंस ऑफ बीइंग फिट. इट्स नॉट जस्ट अबाउट बीइंग थिन और यू नो having muscles or something. It's about being fit. And today I'm so grateful to share the stage with such awesome fit people. It's going to be a tough competition. It's going to be an amazing show, and very challenging. So I'm really looking forward to this. And yes, I do work out a lot. That's my fitness routine. Thank you, Kanchi. Everyone present on the stage has been working out a lot. Everybody looks fit, am I right? Yeah. Okay, people are looking fit. Let me get here, Pooja. Pooja is already in the fitness avatar, right? What are you like? Are you scared of any team, or you are the one everyone should be scared of? Of course, we are the ones who everyone should be scared of. But in all honesty, I think everyone here is going to bring their best, and it is going to be for the first time in India, as everyone has also mentioned before. You know, we're changing the definition. Fitness doesn't always have to be something to be stressful about. It could be fun. It could be fun in games. Do what you know is fun to you. Do what you enjoy. So yeah, I think that's going to be amazing. We are looking forward to it. I think everybody is already getting intimidated with your look. Well, it's not the looks that you should be intimidated with. It's the fitness that I'm going to be bringing here. Yeah. When I say looks, it's also with your fitness. Absolutely. And your stunning hairstyle. Thank you. Okay, Abigail. What is going to be the USP of your team? I don't really think there's a USP. USP as in such, every person comes with his or her own USP, and I have really lovely and great people in our team, and we're really happy with them. So I'm guessing that once we start working together, we can probably figure out our strengths and weaknesses. That's a wonderful answer. Every athlete says the same thing, you know. It's all about the game. We'll figure out about the winning and losing later. But here at Alpha Fit Game, we have a team owner who is really confused in order to who to select in our team and whom not to select. Like, you have a lot of options, and everyone is like competing, giving a bottleneck competition to each other. So how
difficult it is for you to select the team finally? See, unless I'll see them practicing, I don't know yet. But yes, I decided to, you know, pick those people who actually have a lot of strength and they really take care a lot about their workouts, about their routines and about their fitness. So I have those people with me right now and I'm really glad and thankful that everybody is here. Thank you so much for being here. Fitness is something which I got inspired by Sunny. Honestly, I was never into it. I used to think that being skinny is the best thing to do, you know, but I didn't know the actual thing that fitness is so important for you. So Sunny has inspired me a lot and I'm really looking forward for this game because it is in me right now. Thank you. Also, let me tell you one thing. Sara is so inspired by the games that she's working out 7 hours every day already. Yeah. Since a month. Four hours I'm doing my dance rehearsals and 3 hours of gymnastics, so that makes up around 7 hours. So I just recently started a month back after I came back from a FitZip trip and I saw the people were doing, like Sahil is so amazing. I really look up to him. He's amazing. So I thought that, you know, this is very important that you should love yourself first to make people fall in love with you. So this is what I'm following right now. Thank you, Sunny. I would like to call on stage Sahil Rashid and Ritesh Saiwal, our pro athletes. You guys can please join us. Yes, put your hands together for Sahil and... Well, that's Sahil and Ritesh on stage. They are our FitZip Pro athletes. Can I stand here? Okay. Kishwar, I have a question. Same team. Okay. Kishwar, the name of your team is decided? Kishwar, I love you! That's the name of our team, Kishwar, I love you! No, it hasn't been decided yet. Any strategies that you're coming up with to participate in the game and compete? I think the only strategy we need is Meera not playing the game. That's it. That is going to be my strategy. That Meera should not be in the team and not playing for sure. Otherwise, Sahil to bahut competition hai yaar, Sahil tujhe. Aur by the way, jab tak mujh tak baat aayi hai na, tab tak sabne sab kuch bol diya hai. So like really, I have nothing to say, but yes, really looking forward to it. Sunny was the one who introduced me to cricket and now to fitness. So really looking forward to it. And I think all of us here are friends and it's going to be a healthy competition. Not when it comes to a competition. I'm not very healthy, but still I... But kind of been through it, so we know. But yeah, we'll keep it healthy and it'll be fun. So don't worry, Sahil is not with me. He'll keep me controlled. Yeah. So Sahil is actually one of the pro athletes who's really, really helped me build my team. So maximum credit is isi ko jata hai. Sahil is the man for me. Yes, right here. And come on, guys! Pura josh dikhao. Hashtag kya tha? मेरा कहना है कि अल्फा फिट जो फिट्ज़ अपने ये इनिशिएटिव लिया है, ये बहुत अच्छा इनिशिएटिव है. आज की डेट में सेलिब्रिटीज़ ही नहीं, आम जनता भी अपने लाइफ में फ़िट रहना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि फ़िट रहने से आपको सिर्फ देखने में अच्छे लग रहे या कुछ, एक मेंटल हेल्थ भी होता है. आजकल पीपल आर गोइंग थ्रू डिप्रेशन, अदर प्रॉब्लम्स, लॉट ऑफ बीमारियाँ, ये सब. फिट रहना बहुत इंपॉर्टेंट है. आप फिट हो तो यू कैन अचीव एनीथिंग इन योर लाइफ. एक्चुअली मैं पहले डाइट करती थी, मैं सोच रही थी डाइटिंग इज़ द सोल्यूशन टू लूज वेट, बट इट इज़ नॉट. आप हेल्दी खाएंगे, आप बहुत सारा भी खाएंगे, बट आप हेल्दी खाएंगे तो डाइटिंग की ज़रूरत ही नहीं है. और एक कोशिश करें कि हफ्ते में एटलीस्ट 3 बार आप एक्सरसाइज करें, स्वेट करें, आप हेल्दी रहेंगे. स्पोर्ट्स बहुत पसंद है, बट अभी हमारा प्रोफेशन ऐसा हो गया है कि मुझे स्पोर्ट्स का ज़्यादा टाइम नहीं मिलता है. शायद इसमें मिले. मैं आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू दिस कि मुझे थोड़ा स्पोर्ट्स खेलने का टाइम मिले. अदरवाइज डांस तो मैं करती रहती हूँ.
मेरे को बैडमिंटन बहुत पसंद है, थोड़ा बोरिंग लगता है। टीटी टेबल टेनिस मुझे बहुत पसंद है, बास्केटबॉल मुझे बहुत पसंद है, ये सारी चीज़ें बचपन में बहुत खेली है। क्रिकेट मुझे देखने में मज़ा आता है बट मेरे को खेलना नहीं आता। हाँ, मैंने शांतनु महेश्वरी के साथ एक सॉन्ग किया है टाइम्स म्यूजिक का, गुड़ खा के, जो कि बहुत ही प्यारा और क्यूट सॉन्ग है। इनफैक्ट उसका पिक्चराइजेशन भी बहुत प्यारा, मतलब अगर आप उसको देखेंगे तो उसका गाना और पिक्चराइजेशन बहुत आपस में कॉम्प्लीमेंट करते हैं, तो अगर आप लोगों को मौका मिले तो ज़रूर देखिए। थैंक यू। नहीं, आई ईट राइट थिंग्स इन द राइट अमाउंट। टर्न आ जाता है जब यू लाइक अच्छा ये भी हो सकता है, तो वो हमेशा हर साल अगर आप भाई आज के इवेंट फिटनेस का है तो क्या कहेंगे आप? फिटनेस के लिए ये कहूँगा कि फिट है तो हिट है, फिटनेस इज लाइफ। अगर आप सेहतमंद है तो आपको किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। आपके धन के अंदर आपकी सेहत का बहुत अच्छा होना ज़रूरी है, वरना आपके पास पैसा है, गाड़ियाँ हैं, बंगला है, लेकिन अच्छी सेहत नहीं है, अच्छी हेल्थ नहीं है तो मतलब नहीं है। तो फिट रहिएगा तो हिट रहिएगा, अच्छा खाना खाइएगा, टाइम पे खाइएगा, टाइम पे सोइएगा और अपने आप को क्लीन रखिएगा, बहुत ज़रूरी है। अगर आप जिम नहीं जाते तो आप 15 मिनट चल लीजिए, अगर आप चलते नहीं हैं तो थोड़ा सा आप वॉक ले लीजिए, अगर वॉक नहीं ले रहे तो आप रनिंग कर लीजिए, या तो जिम जाइए, अच्छा सा खाना खाइए, यू विल बी हेल्दी। कोई एक ऐसा मैसेज आपको फॉलो करते हैं लोग, बहुत यंगर से जो फॉलो करते हैं, तो कोई एक ऐसा मैसेज जो आपका? मैं ये मैसेज देना चाहता हूँ कि आप अच्छा खाना खाइए और आप एक घंटा अपने आप को दीजिए सारी जद्दोजहद में से, 1 आवर वर्कआउट, 1 आवर रनिंग, 1 आवर वट एवर यू लाइक इन स्पोर्ट्स, वो करिए ताकि आपकी हार्ट का तालियों का एक्सरसाइज हो करे और आप फिट। आखिरी क्वेश्चन, बिग बॉस के 2 हफ्ते बचे हैं, आप किसको सपोर्ट कर रहे हैं? यार देख, मैंने पहले भी कहा था मेरे तीनों फेवरेट है सिद्धार्थ शुक्ला, असीम रियाज और शहनाज, ये मैंने तब कहा था जब मैंने 2 एपिसोड देखे थे कि ये तीनों फिनाले में होंगे और आज ये तीनों फिनाले में है। बट मुझे अभी ऐसा लगता है कि सिद्धार्थ शुक्ला और असीम दोनों की दोस्ती होना ज़रूरी है, क्योंकि पूरा शहर उनकी दुश्मनी पर बात कर रहा है। पॉजिटिविटी स्प्रेड करो यारो, ये दोनों बाहर निकल के दोस्त बन जाएंगे, आप लोग पोपट लगोगे, आप लोग लड़ रहे हो आपस में, एक दूसरे को गालियाँ दे रहे हो, फिनाले के अंदर सलमान भाई इनको निकालेंगे, हाथ मिलाएंगे और ये लोग साथ में खाना खाएंगे और वो वीडियो मैं आपको दूंगा। तो इस बार आप बिग बॉस में नहीं गए? दोनों मेरे साइड में खड़े हुए और मैं कहूंगा कि देखो दोनों दोस्त हैं, इनको आपस में कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो ये बिग बॉस का गेम है और सब गेम रहता है, आप लोग इतने सीरियस मत हो जाइए मेरे यारो, चिल, जिसको जो सपोर्ट कर रहा है सिद्धार्थ को कर रहे हो, सपोर्ट करिए, अच्छे से करिए, ट्विटर पे एक दूसरे को गाली देना, माँ बहन की गाली देना, ये देना नॉट राइट,
आप असीम को सपोर्ट करिए, असीम को करिए, आप शहनाज को करिए, शहनाज को करिए, लेकिन आपस में मत लड़िए. जस्ट बी कूल, बी काम एंड सपोर्ट योर फेवरेट एंड वेट फॉर द रिजल्ट. बाकी सब तो आप डिसाइड करने वाले नहीं हो, बिग बॉस करता है. और जिससे सबसे ज़्यादा फेवरेट होता है फिर उसको बिग बॉस दिखता है कि अच्छा बढ़ रहा है. ऐसा है, ये बिग बॉस का गेम है, सबसे बड़ा गेम है बिग बॉस है. सो अंडरस्टैंड, बी कूल. आई लव सिद्धार्थ शुक्ला, असीम रियाज एंड शहनाज के सिंस बिगिनिंग एंड आई विल कीप लविंग देम. जो गलत होगा उसको गलत बोलूंगा, जो सही है उसको सही बोलूंगा. दैट इज एजाज खान, एक नंबर. थैंक यू. आई थिंक इट्स अमेजिंग क्योंकि बिकॉज वी हैव ऑलवेज बीन इन टू फिटनेस. डांसिंग करते हैं तो हम लोग का फिटनेस से कनेक्शन रहता है. बट ये गेम्स देखते रहे टी वी पे, यू नो, एंड आई ऑलवेज यूज टू होप कि कभी शायद इंडिया में ऐसा शायद ही होगा, बट फाइनली हो रहा है. सो दैट्स अ वेरी गुड थिंग एंड इट्स अ गुड इनिशिएटिव. एंड आई ऑल्सो फील एज एन इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी इट्स अ ग्रेट because the first season, so I really feel like, you know, you'll be able to get back your returns as much as like, as much faster is what I feel, because this is the first time that this is happening. So yeah, I mean, overall it's a very good opportunity. What do you think, like how important is this fitness for daily routine? I mean, in today's world though, I don't think ki batana bhi zaruri hai ki how important fitness is. Jis tarah se, you know, things are getting climate change ho raha hai, aapka aapke viruses phail rahe hain, so you know it comes to your immunity system as well. So it's very important to live healthy, to stay healthy, and very important to be fit. So yeah, very very important, and most importantly eat healthy. Yeah, eat healthy is very, and I feel when you're fit you feel very confident. So yeah, why not? Kaj ko aise hi log sab confident rehte hain. So bas fitness ki zarurat hai. Dance fitness pe hi aata hai, like dance it's a enjoy of, matlab mixture of enjoyment and to be fit. Kya kehna chahenge aap log ka daily regime kya hai fitness ke liye, like you used to work out every day or anything else? Used to kya, abhi bhi karte hain. Talking about those days. I think we are mostly into body weight exercises. That's what we try to do. Calisthenics ho gaya, weight lifting, matlab beech mein सो कॉल्ड ऐसे जब एक्टिंग में जब जाना पड़ता है, एक्टर को फट से बॉडी बनानी आती पड़ती है, तब शायद हम लोग को जाना पड़ता है. बट अदरवाइज वी मोस्टली स्टे विथ इधर जिमनास्टिक्स, कैलिस्थेनिक्स एंड योगा. सो आई मीन या, एंड आई स्टिल रिमेंबर व्हेन वी यूज्ड टू शूट फॉर D3, हम लोग सुबह 5 बजे स्टूडियो जाते थे टू ट्रेन फॉर अ पार्कोर, एंड वहाँ से शुरू करते थे, फिर दिन में शूट करते थे, फिर रात को डांस रिहर्सल करते थे, और अगर उसके बाद जिम जाना जिम भी जाते थे. यूज टू बी सो मच फन एंड डांसिंग. तो आई डोंट थिंक डांसिंग से बेटर कोई वर्कआउट हो सकता है, कोई फिटनेस की एक्टिविटी हो सकती है. सो वी वर लकी टू हैव डांस इन आवर लाइफ एंड थ्रू दैट गिव अस फिट. ओके, D3 की बात छोड़िए, तो काफी फैंस वेट कर रहे हैं कि इसका सेकंड पार्ट भी आए, सबको एक साथ देखें. आई थिंक वी आर लुकिंग आउट फॉर इन्वेस्टर्स एंड इंटरेस्टेड चैनल्स एंड एडवर्टाइजर्स एंड एवरीथिंग, बिकॉज़ द राइट्स आर विद स्टाफ, सो वी आर रियली लुकिंग. I'm here. But I am sure इस बार धर्मेश जो है डांसिंग फ्रेटर्निटी को रिप्रेजेंट कर रहा है, सो आई मीन ही इज़ गोना डू वेल. और बाकी एक्टर्स में भी काफ़ी लोग हैं, करिश्मा तन्ना है एंड करण पटेल है, सो आई मीन दे आर डूइंग वेल. आई होप दे हैव डन वेल. अरे वो मेरी दोस्त है, पारस भी मेरा दोस्त है, अब लेकिन मैं क्या करूँ, मेरी थोड़ी मेरे वन लाइनर सुपर हिट हो जाते हैं, तो इसमें मेरी गलती नहीं है. मैंने कहा घोड़ों को नहीं मिलती घास और गधे खा रहे चमन प्रास, तो पारस अंदर होते जा हर बार बोला है कि विच इज रॉन्ग यार. अभी किसी ने लड़की ने तुझे सपोर्ट किया तो एज ए मैन उसको ये बोलना चाहिए कि भाई वो मेरी दोस्त है और मैं उसको लाइक करता हूँ, लेकिन अभी इस घर में मुझे ये लड़की अच्छी लगती है. मैं दोनों का रिस्पेक्ट करता हूँ, दोनों मेरी दोस्त है, आप मेरी पर्सनल मैटर में ना बोलिए, खत्म हो जाती है बात. लेकिन बच्चा है अभी, खेल रहा है, खेलने दो. आई डोंट हैव एनीथिंग अगेंस्ट एनीबडी बिकॉज आई नो द गेम. गेम खत्म होता है, सब अपने अपने घर जाते, रात को पार्टी में सलमान भाई के फार्म पे हम सब मिलते, पार्टी करते और एक दूसरे को बोलते अरे तूने ये किया, तूने ये किया, और यहाँ ऑडियंस बेचारी लड़ रही है, रो रही है और मर रही है. दोनों साथ में बिठा के आप लोगों को मैं वीडियो दूंगा. दोनों मेरे दोस्त हैं, एक छोटा भाई है, एक दोस्त है मेरा. सिद्धार्थ भी बहुत अच्छा लड़का और आसिम भी, ये दोनों का वीडियो एजाज खान देगा आपको, ये वादा है. साथ में धर्मवीर की जोड़ी के जैसा.
आप या थैंक यू इट्स अ वेरी नाइस कॉन्सेप्ट आई रियली लाइक द कॉन्सेप्ट एंड आई एम रियली लुकिंग फॉरवर्ड टू प्ले विद सम ऑफ द टीम सो या फिटनेस फॉर मी इज यू नो सिर्फ बॉडी पे वर्क करना इज नॉट फिटनेस फॉर मी एंड आपका माइंड भी उतना ही हेल्दी होना चाहिए सो फॉर मी फिटनेस इज यू नो एवरीथिंग डांसिंग ज़ुम्बा आई वर्क आउट अ लिटिल बिट एंड फॉर मी इट्स वर्किंग इन योर यू नो डे टू डे लाइफ लाइक इन द किचन और यू नो अपना कवर ठीक करना दैट इज ऑल्सो वर्कआउट फॉर मी इट्स वेरी इम्पॉर्टेंट फिटनेस फिट रहना सिर्फ आपके लुक के लिए इम्पॉर्टेंट नहीं है बट यू नो हेल्दी एक हेल्दी लाइफ स्टाइल होना चाहिए एक हेल्दी यू नो बॉडी होना चाहिए सो दैट इज फिटनेस टिप्स है खुश रहो एक्सरसाइज करते रहो और एक्सरसाइज जितना कुछ भी करो उसमें आपका थोड़ा भी कैलोरीज बर्न हो रहा है तो एक्सरसाइज है सो थैंक यू I think it's a great thing that people are promoting fitness in India. I think it shows a logo for the layer to have a good body and to be fit are two different things. And we are just here to promote fitness. Definitely. And the best part about it is like a lot of top people are coming here promoting fitness, so it's going to be on a nationwide level. And I think that's the best thing ever to happen to a nation like this. And a lot of powerful people are coming together and promoting it is something which we are really looking forward to. And I think being fit is one of the most important things. Our Prime Minister also, you know, is promoting fitness so much these days. It's in trend right now. And I think it's a lifestyle and everybody should somewhere or the other be connected to it. And that's what we are here for. My fitness regime is basically how to use your body in an efficient way that this guy taught me. Yeah, it's not only lifting, it's not only like main 200 kg uthata hu. Wo karke kya karte ho tum? For me, fitness is more about moving in all possible directions and just staying fit so that I enjoy my life more. For me, I think it's more like it's following that routine and you know pushing myself every day to go to the gym and work out and not miss a single day also. For me, that's it. बहुत मेहनत लग रही है एक्चुअली हम लोग आपको नहीं पता कि हम कहाँ कहाँ से चुन के लोगों को ला रहे हैं एक पंजाब से एथलीट आ रहे हैं एक हमारा साउथ इंडिया से आ रहे हैं एक दिल्ली से किसी को बुलाए और अभी जो हमारे साथ थी श्वेता राठौर जो हमारी टीम का काफ़ी कोर हिस्सा है वो इंटरनेशनल एथलीट है उन्होंने इंडिया को रिप्रेजेंट भी किया और इंडिया में काफ़ी 4-5 साल से लगातार जीत रहे हैं ये जो गेम्स होती हैं तो वी आर वेरी वेरी एक्साइटेड फॉर द गेम दैन वी ओन अ टीम इन अल्फा फिट गेम विच इज़ अ वेरी बिग थिंग फॉर अस वैसे हमने कुछ पहली बार वेंचर किया है सो या सो ग्लैड दैट इंडिया में फिटनेस को एक अलग लेवल पे लेके जा रहा है बिकॉज आई गेस काफ़ी सारे लोग हमसे बहुत ज़्यादा इंस्पायर होते हैं आई गेस दिस इज वन ऑफ इट्स गोइंग टू बी वन ऑफ अ थिंग यू नो जो लोग देखेंगे एंड और ज़्यादा फिटनेस से को लेकर और इंस्पायर होंगे एंड आई एम सो ग्लैड दैट वन एंड आई विद द ओनर्स ऑफ अ टीम एंड आई थिंक वी डिजर्व टू बी अभी क्योंकि हम दोनों बहुत ज्यादा मेहनत कर रहे हैं और लोग हमें या एंड इट्स नॉट जस्ट लाइक फॉर दैट इट इज या इट्स नॉट जस्ट लाइक दैट इट्स फॉर आवरसेल्व्स हम वी मेक श्योर कि हम यू नो इवन इफ फॉर हाफ एन आवर वी ट्राई वर्किंग आउट और डू एनी फिजिकल एक्टिविटी लाइक फॉर 2-3 आवर्स एवरी डे आई हैव बीन वर्किंग आउट सो आई एम वेरी वेरी एक्साइटेड अबाउट दिस माय
fitness regime, I think I eat everything, but I work out at the same time. If not gym, then at least I make sure that, you know, I walk for half an hour or something. But I eat proper food because main nahi khati, so then it takes a toll on my health. So, we try. Hum aur hum wahi abhi discuss kar rahe the ki hum, you know, dekhte hain like agar hua to we might. But mostly, play. Let's see, kyunki hamari jo team mein bahut bahut fit log hai aur jo actually hum jo main normally jo fitness pe dhyan deta hu zyada films ke us point of view se deta hu ki mujhe jis mera koi role aata hai to uske hisab se kar raha hu fitness. Main strength zyada nahi karta lekin main abs aur usme zyada dhyan deta hu. To hamari team mein jo log hai wo bahut zyada strength mein fit hai. Bodybuilders hai, bade bade bodybuilders hai jinhone India ko represent kiya, wo log hai. To let's see, we might play also. Yeah. भी होंगे जो प्रैक्टिसेज होंगी और ट्रायल्स होंगे तो पता चलेगा, लेकिन मुझे लगता नहीं हमारा नंबर आने वाला क्योंकि हमारी टीम बहुत सॉलिड है ऑलरेडी. हमने अपने अब तक पत्ते नहीं खोले लोगों ने, अभी तो आधे लोग आए नहीं हमारी टीम में. नॉट ओपन्ड आवर कार्ड्स, लोगों ने बता दिया हमारी टीम में ये है वो है, मैंने बोला भी नहीं. बोलने से कुछ होता भी नहीं, बोलने से एग्जैक्टली कुछ होता भी नहीं है. सो टिप कुछ नहीं, रिक्वेस्ट दैट वी सपोर्ट आवर टीम, लव अस, लव आवर टीम एंड डू वॉच अल्फा फिटनेस. बहुत बहुत बस कर रहे हैं. मेरी फेवरेट तो शहनाज गिल है इस वक्त, बहुत अच्छा खेल रही है वो, कुछ भी करती है बहुत मज़ा आता है, बहुत क्यूट है और मज़ेदार है. मतलब वो लड़ती भी है तभी हंसी आती है, प्यार करती है किसी को तभी हंसी आती है, मज़ा आता है उनको देखने में. तुम बताओ तुम्हारी फेवरेट कौन है? सिद्धार्थ शुक्ला. I'm very, very, I'm so fond of him and I really want him to win. I just like the way he is. हर साल डिफरेंट चीज़ें होती है, हर साल कुछ नया प्रॉब्लम्स होती है, हर साल नए लोग आते हैं, तो किसी को कंपेयर नहीं किया जा सकता है. वो उनकी जर्नी बहुत अच्छी है, सबकी जर्नी एक अलग तरह से है, तो मुझे उस पर कमेंट नहीं करना क्योंकि आई डोंट नो कि एग्जैक्टली क्या हो रहा है और मुझे तो पता है कि एक घंटा ही दिखाते हैं तो मैं क्यों कमेंट करूँ इस पर. लेकिन मेरी फेवरेट शहनाज गिल है इस वक्त, बहुत मज़ेदार है. तो बाहर आके बस चलेगा कि कैसी है लव स्टोरी, अभी देखने में तो बहुत मज़ा आ रहा है जो शहनाज गिल कर रही है. नहीं यार, अब आईना आई थिंक हमें अपने आप को दिखाना चाहिए, मुझे ऐसे शौक नहीं है कि लोगों को क्या दिखाना है ना. बट हाँ, मैं गया था जब अपने सीजन के बाद तो हिना खान के लिए गया था क्योंकि शी इज़ लाइक माई सिस्टर, तो उनके लिए गया था ना. बाकी ऐसे मैं, मुझे आते कॉल्स मैं आई डोंट प्रेफर कि किसी को, कि मैं, मेरा कोई हक नहीं है मैं किसी को जाकर ये सब बोलूँ क्योंकि मैं जानता नहीं. तो सबसे पहले तो मैं सनी पाजर नीरज का को ऑल द बेस्ट कहना चाहूँगी कि एक बहुत ही अच्छा इवेंट लेके आ रहे हैं वो. इट्स गॉट टू डू विथ फिटनेस एंड आई नो हाउ मच फिटनेस उनके लिए क्या मतलब रखता है और कितना ज़रूरी है. तो आई एम जस्ट गोइंग टू विश देम लक. और मेरे लिए फिटनेस का मंत्र कि मैं सिर्फ यही बिलीव करती हूँ कि बर्न मोर देन यू ईट. तो मैं वही कोशिश करती हूँ बिकॉज आई डोंट रियली डाइट, तो मैं जितना खाती हूँ उससे ज़्यादा बर्न करने की कोशिश करती हूँ. मैं ज़्यादा वर्कआउट नहीं करती, आजकल थोड़ा सा करने लगी हूँ. आई हैव जस्ट बीन डूइंग अ लिटिल बिट ऑफ वेट ट्रेनिंग, योगा, पार्कौर. अभी तो शूटिंग नहीं है, खतरों के खिलाड़ी की शूटिंग अभी नहीं हो रही, वो हो चुकी है. वो अभी टीवी पे आने वाला है पर हम अभी उसके लिए शूट नहीं कर रहे. जी जी, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा. फेयर फैक्टर्स ऑलवेज बिन अ वेरी बिग ब्रांड और खतरों के खिलाड़ी के साथ जुड़ना मेरे लिए बहुत बड़ी बात थी और बहुत अच्छा रहा है सफ़र. आई थिंक आई हैड अ लॉट ऑफ फन और मैं अपने आप को बहुत लकी कंसिडर करती हूँ. मुझे नहीं पता कि कौन जीता है बट ऑफकोर्स ही इज़ वन ऑफ द टॉप थ्री और जितना प्यार मैं उन्हें करती हूँ उतना ही सभी को करती हूँ. सो आई लाइक टू विश ऑल द थ्री ऑफ देम लक. मैं थोड़ा बहुत कर रही हूँ पर लास्ट दो एपिसोड्स आई थिंक मैं मिस कर गई हूँ. मैं चाहती हूँ विनर्स रश्मि या आसिम में से कोई एक हो
बिकॉज बहुत अच्छे से खेल रहे हैं, बहुत तमीज़ से रहते हैं, किसी के बाप पर नहीं जाते हैं और नॉट ओनली दैट, उनका जो एक इमोशनल जर्नी रहा है दोनों ही आसिम और रश्मि का इस शो पे, वो भी बहुत अच्छा रहा है. बट अदरवाइज पारस इज़ अ फ्रेंड, तो उसके साथ मैंने शो किया है कर्ण संगनी, तो उस वजह से, क्योंकि मैं जानती हूँ कि बहुत स्वीट है, बहुत चिल्ड आउट है, तो मैं उसको भी सपोर्ट करूँ. मैं आकांक्षा और पारस दोनों को ही जानती हूँ और इसी वजह से मैं उस पर कॉमेंट नहीं करूँगी. लेकिन जो अंदर चल रहा है उसको क्या कहना चाहिए? मैं अभी, हम तो अंदर है नहीं तो मुझे पता नहीं है, पर मैं पारस को यही कहूँगी कि जो भी होता है अच्छे के लिए होता है, और आकांक्षा को भी यही कहूँगी कि बस जो दिल को सही लगे वही करिए. और एंड या आई मीन अभी 2 ही हफ्ते बचे हैं, वो लोग बाहर आके सब सॉर्ट कर देंगे, उनसे ज़्यादा आपको टेंशन है. थैंक यू. सेम यार, अमेजिंग यार. मैं बहुत देर बाद ऐसा किसी पब्लिक इवेंट में आई हूँ, बिकॉज सनी इज़ अ वेरी वेरी डियर फ्रेंड एंड आई एम एब्सोल्युटली लविंग इट. द वाइब, द कॉन्सेप्ट एंड द आइडिया बिहाइंड इट, इट्स जस्ट सो अमेजिंग. सी यू नो व्हाट, सनी ऑलवेज कम्स अप विद वेरी वेरी गुड आइडियाज, बी इट कैलेंडर शूट, बी इट क्रिकेट, बी इट ट्रैवल एंड नाउ फिटनेस. आई थिंक दिस इज समथिंग वी रियली वॉन्टेड, बिकॉज फिटनेस और एक्टर्स का बहुत ऐसा रिश्ता जोड़ा जाता है, तो इसीलिए आप देख रहे हैं द एंथुजियाज्म एंड द एनर्जी विच पीपल हैव. सो या, इट्स रियली गोना बी अमेजिंग. बहुत तगड़ा एक्चुअली, बिकॉज सभी टीम के पास जो हैं वो बहुत फिट लोग हैं और बहुत ही नोन लोग हैं, और दे आर एक्चुअली गुड इन सम वे और द अदर. बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है. योगा एंड गुड डाइट एंड जिमिंग व्हेनेवर आई गेट टाइम. Everyone, not only actors, I think everybody, because you have to, you know, stay in this body. I mean, this is your permanent residence, so इसका ख्याल तो मुझे ऐसा लगता है कि अगर आप एक्टर हैं चाहे नहीं हैं, आपको रखना ही चाहिए. प्लीज़ प्लीज़ टेक केयर ऑफ़ योर हेल्थ, स्टे फिट, अच्छा अच्छा खाना खाइए, हेल्दी खाना खाइए और फिट रहिए. ट्रस्ट मी, बहुत अच्छा फील करेंगे आप. इट्स लाइक यू नो, इट फील्स सो गुड व्हेन यू आर फिट, ट्रस्ट मी. सो प्लीज़ स्पेयर सम टाइम फॉर योर फिट. बहुत ज़्यादा, बिकॉज दे से लाइक यू नो, इट्स 70% डाइट एंड 30% एक्सरसाइज. तो डाइट ऑफकोर्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है. आप यू नो, यू बिकम व्हाट यू ईट, तो अच्छा खाना बहुत बहुत ज़्यादा. बहुत याद आती है, बिकॉज मोस्टली वही टीम है, यू नो, द डायरेक्शन डिपार्टमेंट ऑफ कोर्स द प्रोडक्शन हाउस एंड टेक्निकल डिपार्टमेंट. एंड निया इज़ अ वेरी वेरी डियर फ्रेंड अगेन, एंड व्हेन आई गॉट टू नो दैट निया इज़ डूइंग नागिन, तो मुझे काइंड ऑफ पता चल ही गया था दैट दिस सीजन इज़ ऑल्सो गॉन अ रॉक. And now Anita has also joined it again. So of course, I'm just gonna go on the set and meet my people very soon. पता नहीं यार अभी, I don't think so, because जगह नहीं बची है वहाँ पे. इतनी अच्छी अच्छी नागिने, गोल्डन नाग आपकी, वो यहाँ पर धमाका नहीं कर पाता यार, धमाका नहीं. हाँ, क्योंकि अभी बहुत कम वक्त हुआ है शो को शुरू हुए और पूरा सीजन अभी बाकी है, तो एक एक करके वो धमाका करने वाले हैं. हाँ, सी आई टेल यू व्हाट, चूजिंग अ प्रोजेक्ट इज़ द डिफिकल्ट पार्ट, डूइंग अ प्रोजेक्ट इज़ द इजीएस्ट पार्ट, बिकॉज यू हैव चोजन अ प्रोजेक्ट एंड नाउ यू आर डूइंग इट. बट अच्छा प्रोजेक्ट चूज़ करना इज़ द डिफिकल्ट पार्ट, और वही मैं अभी कर रही हूँ. एंड ट्रस्ट मी, आई एम गोना टेक माई टाइम एंड आई एम गोना डू अ वेरी नाइस प्रोजेक्ट विच यू ऑल आर गोना लव. थैंक यू. आई एम वर्किंग ऑन दिस वेब सीरीज कॉल्ड
Sumer Singh Diaries. It's going to be out on Viu very soon. As I said, बहुत ज़्यादा follow नहीं करती हूँ, but मैं घर का खाना खाती हूँ, मुझे बहुत पसंद है. So I think if you eat home food, you're good. Thank you. बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है, सारे मेरे friends हैं और fitness की बात है तो definitely मतलब अच्छी बात है. I am excited. It's basically मज़े and fitness साथ में. I am super excited because I love these. अगर fitness games के साथ हो, I am all in for it. मतलब मैं थोड़ा bore हो जाता हूँ सिर्फ gym में कुछ ना कुछ जो भी weight lifting और सब करके, but these things are my thing. तो I am really super excited. जैसे मैं कभी parkour करता हूँ, मैं MMA करता हूँ, calisthenics भी करता हूँ, functional भी करता हूँ. तो it's basically just have fun however I can. और उस उतनी ही ज़्यादा इंटेंस वो ट्रेनिंग हो जाती है. सो दैट इज़ मी. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. मेरे लिए बहुत डिफिकल्ट होता है, स्पेशली जबकि लोग कहते हैं मैं गेनिंग पे मेरा डाइट होता है एंड आई एम नॉट अ फूडी और मुझे डिफिकल्ट होता है टू ईट ऑन टाइम एंड एवरीथिंग. मेरे लिए थोड़ा डिफिकल्ट था, बट इट्स एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट. आई थिंक 70-80% ऑफ योर फिटनेस इज योर फूड. इट्स योर of certain things and get to learn so much from him. Also this film not only talks about hacking in general, stalking bhi ek bahut important cheez hai. People stalk people and bahut hi creepy ho sakta hai, kafi dangerous hota hai stalking. Hacking to definitely hai, but both the things together is a serious issue. जब आप जो इट्स नॉट स्पोकन अबाउट वेरी ऑफन, इट्स अ साइबर क्राइम. जो आई एम वेरी मच एक्साइटेड कि ये फिल्म लाइक आई डोंट सी मैनी पीपल टॉक अबाउट दिस इश्यू. तो ये फिल्म के थ्रू आपको काफ़ी चीज़ें समझ में आएगी अबाउट वॉट एक्सटेंड कैन इट गो टू और कितना इंटेंस हो सकता है अगर एक आदमी उस पर एक्चुअली जो ऑलरेडी एवरी वन सफरिंग एवरी वन अराउंड अस, चाहे वो पैसे का हैकिंग हो या पर्सनल इश्यूज और वो सारी चीज़ें, अकाउंट्स हैकिंग, फोटो मॉर्फिंग, एवरीथिंग, तो वो सारे इश्यूज पे काम कर रहे हैं दिस फिल्म विल टेल यू अबाउट. तो आई थिंक यू शुड वॉच द फिल्म टू अंडरस्टैंड कि किस इंटेंसिटी, किस एक्सटेंशन पे ये सारी चीज़ें हो रही है एंड इट्स राइट अराउंड अस एंड वी आर जस्ट नॉट फोकसिंग मोर ऑन इट एंड नॉट टेकिंग प्रिकॉशंस टूवर्ड इट. मैं बिग बॉस से डरता हूँ, मुझे नहीं पता मैं क्या करूँगा उस घर में जाके. ही ना मुझे अपनी कहानियाँ बता रही है, मैंने उसका सीज़न भी देखा था, किशोर का सीज़न देखा था, तो मुझे पता नहीं कि मैं कैसे रिएक्ट करूँगा. ये सीज़न नहीं देख पाया क्योंकि ये शूट चल रहा था हैक का एंड पर जितना भी है मेरे फ्रेंड्स हु इज वॉचिंग मैं अपडेट्स लेता रहता हूँ बिकॉज अपेरेंटली इट्स द हाइएस्ट रेटेड सीज़न. सो आई एम क्वाइट एक्साइटेड टू वॉच इट. मैं देख नहीं पाया अभी तो मैं देख नहीं पाया तो इसलिए आई कांट से कि मेरा कोई फेवरेट है. बट मैं सुन तो रहा हूँ सिद्धार्थ के बारे में, शहनाज के बारे में एंड बिकॉज आई न्यू फ्यू पीपल तो उनके बारे में भी आई वॉज जस्ट हियरिंग थिंग्स. बट आई हैव टू वॉच इट टू एक्चुअली रूट फॉर समवन. यस यस कल ही गई थी. मैं आई कुडंट मीट हर आफ्टर दैट बिकॉज वो कल ही गई थी और आज मैं उनको कल मैं मिल रहा हूँ तो मैं पूछ लूँगा सारी बातें बिग बॉस पे बिकॉज हम लोग मैसेज पे बात कर रहे थे दैट आई वाज सो एक्साइटेड शी वाज टॉकिंग अबाउट इट. तो वी ऑल वर जस्ट एक्साइटेड सलमान खान स्पोक अबाउट द फिल्म. तो यस हाँ मेरा एक वेब शो भी अभी जस्ट स्टार्ट हुआ, डाइस मीडिया का है, इट्स कॉल्ड फर्स्ट. तो किशोर्स बर्थडे टुडे इज फर्स्ट. हाँ सो वेरी क्यूट शो कॉन्ट्रारी टू वॉट हैक्ड इज ऑल अबाउट. तो दोनों एकदम ही एक्सट्रीम ऑपोजिट कैरेक्टर्स हैं तो वो भी अभी जस्ट लॉन्च हुआ है.